घर का फ्रिज बिना बिजली खाए काम करे तो इंट्रोड्यूसिंग मिट्टी कूल नेचुरल फ्रिज, जो मिट्टी से बना है, रखे वेजिटेबल्स को फ्रेश और पानी को ठंडा बिल्कुल प्राकृतिक तरीके से। इको फ्रेंडली लिविंग की तरफ एक और कदम बढ़ाते हैं इस नेचुरल मिट्टी कूल फ्रिज के साथ, जिसमें आप अपने वेजिटेबल्स काफ़ी समय तक फ्रेश रख सकते हो, कर्ड रख सकते हो। यहाँ से आपको पानी फिल करना है और लगभग 5 लीटर तक पानी आप इसमें स्टोर कर सकते हो और यहाँ से आप इसे अपने ग्लास में लेके पी सकते हो। इसमें आपको नेचुरली ठंडा पानी मिलेगा जो आपकी सेहत को भी कोई नुकसान नहीं करेगा और गर्मियों में आपको एकदम तरोताज़ा और ठंडक देगा। ये मिट्टी कूल का फ्रिज आपको मिल जाएगा सेवा विवेक में, जो वसई विरार के पालघर रीजन में है। MRP पे 30% डिस्काउंट मिल जाएगा। ऑल इंडिया डिलीवरी भी आपको मिल जाएगी। स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए फॉर ऑल डिटेल्स।